देख सकते हैं अभी मैं जा रही हूँ मेरे स्कूल के लिए, स्कूल मीनिंग एडमिशन करने के लिए गाइस। उसके बाद साइड हम लोग देखना चाहिए हमको भी इतना नहीं और जामदनी और उसके बाद हम लोग शू पहनेंगे। शू उसके बाद ये है मेरा शू। उसके बाद आपको उसके बाद गाइस मैं शूज पहन के आपको काम करेंगे, ठीक है बाबा जुआ। उसके बाद और गाइस हो चुका है मेरे शू पहन के। उसके बाद अभी मैं चलूंगी। वही दिख रहा होगा पूरा खाला दिख रहा है गाइस, पूरा वाइट दिख रहा है। उसके बाद आपको हम गाड़ी में मिलता हूँ, पापा। उसके बाद आपको मैं गाड़ी में मिलता हूँ। गाइस मैं गाड़ी में तो नहीं हूँ, मैं घर में जा रही हूँ अभी गाइस। उसके बाद गाइस आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे देखूंगा उधर से कौन आ रहा है, उधर से नीचे मामा आ रहा है। अभी हम लोग जाएंगे, लेट्स गो। जाओ ना जाओ, ये बनेगा।